स्टेथोस्कोप से सुनने पर हार्ट से क्लियर कट दो साउंड्स आती हैं। पहली है लब, ये ट्राइकॉस्पिड वाल्व और बाइकॉस्पिड वाल्व के बंद होने पर आती है। और दूसरी साउंड है डप, जो सेमिल्यूनर वाल्व्स के बंद होने पर आती है। पहली साउंड से लो पिच्ड होती है, थोड़ा लंबी होती है और कम लाउड होती है। 0.15 सेकंड्स लंबी ये होती है। दूसरी साउंड जो है डप, ये हाई पिच्ड होती है, शॉर्ट होती है और लाउडर होती है। ये 0.1 सेकंड की होती है। और वाल्व्स में डैमेज होने के कारण जो साउंड आती है उसको कहते हैं हार्ट मर्मर।